لكن نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل لنا ومن يضلله فلا هادي لنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زنانة وكل زنانة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وفي موضع آخر ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد وقال النبي صلى الله عليه وسلم تحروا ليلة القدر في الوتر من الأشهر الأواخر في رمضان رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسرني أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين اللهم رب زدني علما آمين تمام قسم کی تعریف ہے اللہ رب العالمین کی نیا کو زیبا ہے جو ساری دنیا کے امبانے کو خالق ہے بعدہ درود و سلام ناظرین و تمام نبیوں پر خاص طور سے اللہ کے آخری نبی پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی اللہ وسلم مبارک علی سامعین رمضان المبارک کے مہینے کا یہ 20 روزہ ہے اور آج سے جو 20 رمضان ہمارے گزرنے والے ہیں ان کے مقابلے میں آنے والے جب 10 دن شروع ہوں گے یہ 10 دن ان 20 دنوں کے مقابلے میں بہت زیادہ فضیلت والے ہیں ان کا مقام ان کا مرتبہ ان کا رتبہ بہت اونچا ہے اللہ رب العالمین نے ان 10 دنوں کے اندر اگر دیکھا جائے مجموعی طور پر اور پیچھے کے 20 دن تو ان 10 دنوں کے اندر ایک ایسی رات اللہ نے دی ہے اپنے بندوں کو جو رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر چونکہ رمضان کا قرآن مجید سے بڑا گہرا تعلق ہے میں شروع سے آپ کو بتاتا ہوا آ رہا ہوں لیکن مسلمانوں نے جتنا گہرا تعلق قرآن کا رمضان سے ہے مسلمانوں نے قرآن کو بس اتنا ہی بہت کم پڑھا اور الوداع کہہ دیا جو قرآن سال بھر کے لیے آیا تھا جو قرآن مسلمانوں کو اللہ رب العالمین سے جوڑنے آیا تھا جو اللہ کے نزدیک کرنے آیا تھا ہم نے اس قرآن کا مذاق اچھا خاصا بنایا رمضان کے مہینے کے اندر اور ذمہ دار بنوا رہے ہیں اور جب تک ان کے اندر کتاب و سنت کی محبت نہیں جاگے گی تب تک قرآن کا مذاق اڑتا رہے گا بنتا رہے گا اللہ نے قرآن میں فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر اور آپ کو کیا معلوم کہ شب قدر ہے کیا چیز لوگ تو منا چکے اپنی شب قدر اللہ اپنے نیک بندوں کو دے رہا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر یہ شب قدر جو ہے یہ ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے اگر آدمی نے جاگ کر ایک مرتبہ شب قدر کو پا لیا ایک آدمی کی پوری زندگی سے زیادہ وہ اپنی عبادت کر گیا اپنی زندگی کے اندر ایک رات میں جاگ کر اتنی انسان کی زندگی نہیں ہوگی جتنی اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک رات میں پوری زندگی سے زیادہ ثواب دے دیا یہ ہزار مہینے آپ جوڑیں گے تو تقریباً 80-83 سال کے آس پاس بیٹھتے ہیں وہ اور انسان کی جو زندگی ہے وہ 60-70 کے بیچ کی ہے انہیں ماشاء اللہ کوئی آدمی پہنچ جائے 80 تک 85 تک ورنہ عام طور پہ جو زندگی ہے انسان کی وہ 60 اور 70 کے بیچ میں ہے اللہ نے کہا لیلۃ القدر خیر من الف شهر یہ شب قدر جو ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے
ये तो रहा शब क़दर का मसला। तनज़्ज़ल अल-मलाइका वर-रूह, इस रात के अंदर फरिश्ते नाज़िल होते हैं। जब आप हदीस पढ़ेंगे सहिया को, हदीस नंबर 2205 को, तो मालूम ये होगा कि शब क़दर की रातों के अंदर फरिश्ते इतनी कसरत से ज़मीन पर आते हैं कि जितनी कंकड़ियों की तादाद है ज़मीन पर, उसकी तादाद से भी ज़्यादा फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं शब क़दर के अंदर। क्योंकि क़दर, इन्ना अनज़लना फ़ी लैलतिल क़द्र, क़दर के माना अज़मत और क़दर के माना तंगी के भी होते हैं। ज़मीन इतनी तंग हो जाती है फरिश्तों के आने से कि छोटी पड़ जाती है उनको, इसलिए कहा कि क़दर। जैसा अल्लाह ने कुरान में कई जगह कहा, अल्लाह हो यफ़सुतु रिज़्क़ा व यक़दिर, अल्लाह जिसकी चाहता है रोज़ी कुशादा कर देता है, जिसकी चाहता है तंग कर देता है। तो क़दर के माना तंग करना भी होते हैं। ज़मीन तंग हो जाती है फरिश्तों की आमद की वजह से। ये तो रहा फरिश्तों का मसला। अब अल्लाह ने एक खूबी और दी इस रात को, वर-रूह, इस रात के अंदर जिब्राईल अमीन आसमान से ज़मीन पर उतरते हैं, वो भी आते हैं। वो फरिश्ता जो नबियों के पास आया करता था, वो फरिश्ता जो अल्लाह का पैगाम लाया करता था, इस रात के अंदर आसमान से वो फरिश्ता भी ज़मीन पर आता है। बेइज़्न रब्बिहिम मिनकुम अम्र, अपने रब के हुक्म से आते हैं ये सब मामलात को अंजाम देने के लिए। ये अल्लाह ने शब क़दर को बड़ी अहमियत दी है, इसका बड़ा मकाम दिया, बड़ा दर्जा दिया है। तो इसलिए ये वक्त जो शुरू होने वाला है, ये लम्हा जो शुरू होने जा रहा है अनकरीब, मैं आपका ध्यान उसी तरफ दिलाना चाहता हूँ। ये रातें बड़ी अजीम रातें हैं, ये वक्त बड़ा कीमती वक्त है, ये मौका बड़ा सुहाना मौका है। ये हर इंसान को नसीब नहीं आता, हर इंसान को नहीं मिलता। आदमी रोज़ा तो रखता है, जागता नहीं है। आदमी रोज़े की हालत में उतरता है, तरावी का अहतमाम नहीं करता। आदमी रोज़े से तो होता है, कुरान की तिलावत नहीं करता, कुरान को नहीं सुन पाता। तो अल्लाह ताला सबको हर चीज़ नहीं देता है, अपने नेक बंदों को देता है। ये शब क़दर हज़ार महीनों से बेहतर, फरिश्तों की आमद, जिब्राईल अमीन की आमद, ज़मीन पर उतरने वाले हैं इन रातों के अंदर। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन क़ामा लैलतिल क़द्र। ये रातें अल्लाह ने बनाई इसीलिए हैं कि इंसान जो है, बंदा जो है, इन रातों के अंदर क़याम करे, अल्लाह के सामने खड़ा हो, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह से माफ़िया मांगे, अल्लाह से तौबा करे। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन क़ामा लैलतिल क़द्र, जिस इंसान ने शब क़दर के अंदर क़याम किया। एक हदीस जो सही बुखारी के अंदर 2017 पर मौजूद है, मन क़ामा रमज़ाना, जिसने रमज़ान के महीने में क़याम किया, यानी एक तारीख से लेकर 29 या 30 तारीख तक, जो 30 रोज़े होते हैं, तरावी तो 29 तक ही होंगी, तरावी तो 29 तक ही होंगी अगर 30 रोज़े होते हैं, अगर रोज़े 29 हैं तो 28 तक तरावी होंगी। तो जिसने रमज़ान के महीने में क़याम किया, मैंने बार बार आपका जहन इस तरफ दौड़ाया कि रमज़ान के महीने में क़याम की बात है, 5-7 दिन की बात नहीं है। नबी अकरम ने फरमाया गुफर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बे, अल्लाह ताला उसके पिछले गुनाहों को माफ़ कर देता है। अब वो महीना हमारे सामने आया, कितने बदनसीब ऐसे थे जिन्होंने बस कुरान को सुन लिया, क्यों उनका जहन ऐसा ही बनाया गया कि कुरान सुन लो आपकी तरावी मुकम्मल। मैं कहता हूँ मेरे नबी ने फरमाया, नए नबी का फरमान है, इजमा है इसके ऊपर सहाबा इकराम का, मुहद्दिसीन का, रमज़ान के अंदर कुरान मुकम्मल हो या ना हो, तरावी मुकम्मल होनी चाहिए आपकी। क्योंकि नबी ने फरमाया मन क़ाम रमज़ाना, जिसने रमज़ान में क़याम किया। इसे समझने की ज़रूरत है, अल्लाह उसके सारे गुनाहों को माफ़ कर देता है। आप खुद तजुर्बा करते हैं, अंदाज़ा कीजिए आप, जहाँ जहाँ तरावी हो रही थी 10 दिन की 7 दिन की, क्या वहाँ पर अब तरावी हो रही है? क्या अब लोगों को तरावी पढ़ रहे हैं? क्या अब लोगों को कुरान सुन रहे हैं? ख़त्म। नबी ने तरावी का हुक्म दिया पढ़ने का। बहरहाल, और ये तो थी रमज़ान के महीने के तारुफ से रिवायत। दूसरी हदीस जिसके इमाम बुखारी ने सही बुखारी के अंदर किताबो सनादी तरावी के अंदर रिवायत किया है, मन क़ामा लैलतिल क़द्र, जिसने शब क़दर में क़याम किया 10 रातें। तरावी का मसला अलग, अब बात आ रही है शब क़दर के अंदर, क्योंकि नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रात में इसका अहतमाम करते थे, सहाबा रात में इसका अहतमाम किया करते थे।
तो फ़ायदा क्या होगा? ईमान व एहतसाबन, ईमान की नियत से, अल्लाह मैं जाग रहा हूँ, तूने जागने का हुक्म दिया है, ये मेरा यकीन है, ईमान है। और जब मैं जाग रहा हूँ, मैं इबादत के अंदर हूँ, मुझे उम्मीद है तू मुझे सवाब भी देगा। जब बंदे का ये यकीन बन जाता है, अल्लाह ताला उसके गुज़िश्ता गुनाहों को, पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। ये फजीलत अल्लाह ने रखी है इन रातों के अंदर जागने की। आदमी की ज़िंदगी बनने के लिए, समझने के लिए एक लम्हा काफ़ी होता है, एक पंख काफ़ी होता है। वो आदमी जिसने 100 मर्डर किए थे, तौबा करने जा रहा था, मौत हो गई, अल्लाह ने माफ़ कर दिया, एक पंख काफ़ी था उसको बनाने के लिए। बस एक पंख इंसान, एक लम्हा इंसान को काफ़ी होता है बनाने के लिए। वो औरत तवाइफ जो जंगल से गुजर रही थी, एक प्यासा कुत्ता था, उसने कुत्ते को पानी पिला दिया। वो लम्हा बड़ा सुनहरी मौका था, गोल्डन चांस था उसके लिए। पानी पिलाया, अल्लाह की तरफ से ये पैगाम आ गया, मैंने तुझे माफ़ किया, जन्नत तेरा ठिकाना है। एक लम्हा, एक वक्त ऐसा होता है जिसमें का बड़ा खुश होता है, बड़ा राजी होता है। ये रातें उन्हीं रातों के अंदर से हैं जिसमें अल्लाह ताला आपसे खुश होने वाला है। मना लीजिए उसको, राज़ी कर लीजिए उसको। जब ये रातें शुरू होती हैं, ये मौका आता है, तो हमारे समाज के अंदर बहुत सारी बातें होती हैं। इख्तिलाफ़ की तरफ मैं जाना नहीं चाहता, मेरी आदत भी नहीं है, क्योंकि इख्तिलाफ़ में जाना वक्त बर्बाद करने के सिवा कुछ भी नहीं है। लोगों के अंदर ये आम तौर पर बात बिठा दी गई है कि 27वीं रात जो होती है वो शब कदर की रात होती है। आपने सुना भी होगा, और आप देखिएगा जब 27वीं शब आएगी तो पहली 21वीं, 23वीं, 25वीं आप तजुर्बा कीजिएगा पूरे शहर का, कितने लोग जाग रहे हैं। 27वीं का तजुर्बा कीजिएगा, आपको कई गुना ज़्यादा लोग जागते हुए मिलेंगे, क्योंकि उनके जहन के अंदर ये बात बिठाई गई कि शब कदर 27वीं में ही होती है। यह गलत है। अल्लाह के नबी की हदीस का जब हम मजमूई तौर पर मुतायना करते हैं, किसी में 21 का जिक्र है, किसी में 23 का भी जिक्र है, 27 का भी जिक्र है, 29 का भी जिक्र है, 25 का भी जिक्र आता है। कभी 21 में हुई है तो कभी 27 में हुई है, कभी 25 में भी हुई है। लिहाजा ये कह देना कि 27 में होती है, ये गलत है। ये तो इंसान को ढूंढना है, बंदों को तलाशना है रातों में जाग कर। नबी अकरम ने फरमाया, सही बुखारी हदीस नंबर 2017, तहरु लैलतिल क़द्र, शब क़द्र को तनाश करो रमज़ान के आखिरी अशरे की 5 ताक़ातों के अंदर। नबी का हुक्म आ गया, बात फाइनल हो गई। तो शब क़द्र जो होती है 5 रातों में से एक रात होती है, वो कौन सी होती है अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। हमें तनाश करने का हुक्म है, तनाशनी चाहिए, इसमें हमारा फ़ायदा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले, सहाबा इकराम की तरफ आ रहे थे आपको शब कदर के बारे में बताने के लिए, कि अल्लाह ताला ने मुझे शब कदर बता दी है, कौन सा वक्त है इसका, ये कौन सा दिन होता है। नबी अकरम निकले बताने के लिए, सहाबा इकराम को देखा कि बाहर जो है चौराहे पर, रोड पर दो मुसलमान आपस में गुत्थम गुत्था हैं, आपस में लड़ाई कर रहे हैं दो मुसलमान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास आए, उनको समझाने लगे। आपके जहन से शब कदर भुना दी गई, अल्लाह ने बता दिया था आपको कि शब कदर होती कौन सी रात के अंदर है, बताने जा रहे थे साहबा को। नबी ने सोचा जब अल्लाह ने मुझे बता दिया, मैं अपने साहबा को बता दूँ, मेरे साहबा पर कितनी आसानी रहेगी, एक ही रात जागना पड़ेगा उनको, 5 की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब वो चले, मुसलमानों को देखा झगड़ते हुए, अल्लाह के नबी वहाँ रुक गए। इतने में आपके जहन से उसको निकाल दिया गया। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, मसला ऐसे ऐसे था, मुझे बताया गया था, जब मैंने इनको झगड़ते हुए देखा, मैं इनके पास आया तो मेरे जहन से वो निकाल दी गई। फन यतहरीहा, अब उसको तनाश करो रमज़ान के आखिर अशरी 5 ताक़ातों के अंदर, और उम्मीद है मुझे ये तुम्हारे हक में बेहतर होगा। जाहिर सी बात है, आप जब एक जागते, अब 5 जागेंगे आप, और 5ों के अंदर नफिल नमाज़ों का अहतमाम है, दुआएं हैं, कुरान की तिलावत है, अल्लाह के सामने सजदे हैं, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना है, 5 रातें मिल गई जहाँ एक राती, तो फ़ायदा तो हमारा ही है। तो ये मकाम अल्लाह ने शब कदर को दिया है। शब कदर जो आती है, ये इसके अंदर बड़े मजबूत कामों के फैसले होते हैं। जो साल भर के जो फैसले होने वाले हैं, वो इन शब कदर की रातों में, एक रात के अंदर होते हैं। अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर सूरह दुखान, सूरह नंबर 44, आयत नंबर 4, फ़ीहा यफ़रक़ कुल्लु अमरिन हकीम, इन रातों के अंदर, इस रात के अंदर हर मजबूत काम का फैसला होता है।
अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह ताला इस रात के अंदर इन रातों के अंदर मजबूत कामों के फैसले फरमाता है, और ये पांच रातें जो अल्लाह ने दी है इनमें से एक रात ऐसी होती है जिसमें फैसले तकदीरें लिखी जाती हैं। ये भी अल्लाह ने जो दर्जा दिया, जो मकाम दिया शब कदर को दिया, इसलिए अल्लाह ने फरमाया नई न तुम कदर खैब मिनफ शहर, ये शब कदर जो है ये हज़ार महीने की इबादत से बेहतर है। आदमी अगर जाग नहीं इन रातों के अंदर, आदमी अगर जाग नहीं इन रातों के अंदर, कैसे रौनक होगी मस्जिदों के अंदर, कैसा मंजर होगा। शाबान में आपने देखा ही होगा, जहाँ ज़रूरत नहीं थी वहाँ खूब रोशनियाँ हुई थी, यहाँ ज़रूरत है, यहाँ जागिए, अपने रब को मनाने की कोशिश कीजिए। ये नबी का हुक्म है, रब का फरमान है कुरान मजीद के अंदर, वहाँ ना नबी का हुक्म था ना रब का फरमान था, वहाँ अपनी मर्जी से जागे थे, यहाँ रब का हुक्म है, नबी का फरमान है, इनके हुक्म से जागिए। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि नई न तुम कदर खैब मिन अल्फ शहर, ये शब कदर हज़ार महीने की इबादत से बेहतर है। ये मकाम भी अल्लाह ने रमज़ान के महीने को दिया, इन्हीं रातों को दिया है बस, और बारह महीने की किसी रात को नहीं है। और ये नई न तुम कदर की रातें बड़ी प्यारी रातें हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों को जो रमज़ान में तरावी का अहतमाम करते हैं, रात में क़याम करते हैं, शब कदर के अंदर अल्लाह को याद करते हैं, उनका मकाम देखिए, रुतबा देखिए। सुनन तिर्मिज़ी किताब उस्सौम हदीस नंबर 806, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ाम मअल इमाम, जिसने इमाम के साथ क़याम किया, तरावी का अहतमाम किया, हत्ता यनसरिफ़ इमाम के वापस होने तक, यानी जमात से पाबंदी के साथ में तरावी का अहतमाम किया जिस इंसान ने, ये कौन फरमा रहा है? अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं, हदीस सुनन तिर्मिज़ी हदीस नंबर 806, जाके देखें आप। फ़ायदा क्या होगा? कुतिबत नहु क़ियामु लैलतिन, जिस इंसान ने ईशा की नमाज के बाद इमाम के साथ में तरावी पढ़ी, तरावी का अहतमाम किया, सुबह तक सारी रात के खड़े होने का उसको सवाब लिखा जाएगा। जिसने तरावी पढ़ी इमाम के साथ में, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह ताला उसको इतना सवाब देगा कि गोया के वो बंदा सारी रात जो है अल्लाह की इबादत कर रहा था, अल्लाह के सामने खड़ा हुआ था, रब को याद कर रहा था, रब के सामने नवाफिल का अहतमाम कर रहा था। इतना बड़ा दर्जा इस तरावी का है। और हमारे यहाँ पे क्या है? तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन, बस इसी में मुसलमान उलझे हुए हैं। इतना ऊँचा मकाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ईमान के साथ में तरावी पढ़ लो। कौन पढ़ रहा है तरावी? कुछ लोगों में जोश पैदा हुआ था, जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वो ठंडे होते गए बेचारे, और अब तो बिल्कुल ठंडे पड़ गए। अब वो बचे हैं बस जो कंटिन्यू वाले हैं, जिन्हें आदत है बारह महीना अपने रब के सामने झुकने की, वो बचे हैं बस। बाकी छटाई तो हो चुकी, जैसे देश के अंदर हो गई है, वो तो हो चुकी छटाई। सोचने वाली बात है कि यही हमारा ईमान है, हमारा ईमान इतना ही है बस, इससे ज़्यादा नहीं है। ये हकीकत है मुसलमानों की। जबकि नबी फरमा रहे हैं इमाम के साथ में तरावी पढ़नी है आपने, सारी रात का सवाब अल्लाह ताला आपको दे रहा है, क्या परेशानी है आपको तरावी पढ़ने के अंदर? तरावी का अहतमाम कीजिए, बड़ी फजीलत है इसकी, बड़ा सवाब है इसका। रहा मसला शब कदर का, नई न तुम कदर का, इन रातों के अंदर भी क़याम कीजिए आप, अल्लाह के सामने खड़े होइए। मन क़ामा नई न तुम कदर, जिसने शब कदर में क़याम किया, अल्लाह के सामने खड़ा हुआ, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। ये फजीलत भी अल्लाह ताला ने जो है इन रातों को दी है। और ये रात होती कब तक है? ये रात जो होती है कब तक होती है? हम कब तक अल्लाह से मांग सकते हैं, कब तक जाग सकते हैं? अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद के अंदर कुरान को पढ़ा करो। ये किसके लिए आया हुआ है? गैरों के लिए, पहले तुम्हारे लिए है, बाद में सबके लिए है। सलामुन, ये रात जो है सरासर सलामती की होती है, अल्लाह की सलामतियाँ नाजिम होती है इस रात के अंदर। ही हत्ता मतनइन फजर, और फजर के रोशन होने तक होती है, यानी फजर की अजान तक ये रात रहती है। आदमी वहाँ तक जागे, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह से मांगे, लेकिन हम जाग नहीं सकते, आदत नहीं है, बनाना नहीं चाहते, बहाने बनाते हैं। अभी पता चल जाए कि फना दोस्त की बारात है, और जो है वो तकरीबन 500 किलोमीटर जा रही है, और बारात रात को 2 बजे निकलनी है, सारी रात जागेंगे, तैयारियाँ होंगी बारात की, बड़ा मज़ा आएगा, बहुत दूर जाना है, यादगार सफ़र रहेगा। ये रातें भी यादगार हैं, बना लो इनको यादगार बनाना चाहते हो तो।
मुसलमानों नीयत पे होता है सब कुछ। आप जो है मान लीजिए आप आए नमाज़ें पढ़ गए, सिर्फ दिखावा है, नीयत नहीं है आपकी तो कोई फ़ायदा नहीं है। नीयत अच्छी होनी चाहिए आपकी, नीयत को अच्छा बनाइए आप और इन रातों में जागिए। ये मौके कभी कभी आते हैं और मैं तो ये कहता हूँ कि कब तक धोखे दोगे अपने आप को, कब तक धोखे दोगे अपने आप को। इसलिए ये धोखेबाजी छोड़ दीजिए, अल्लाह की तरफ आइए, इन रातों के मकाम को समझिए, इन रातों में जागिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम्मा आयशा अल्लाह के रसूल के पास आई, या रसूल अल्लाह ये शब कदर जो आती है इनमें हम जागते हैं, अगर मैं शब कदर को पालूँ, मुझे मालूम हो जाए कि शब कदर आज की रात है, मैं क्या करूँ उसके अंदर। क्या कि आयशा ये दुआ पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्नी। सुनन तिर्मिज़ी किताब दावत हदीस नंबर 3513। अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन, अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, तो हिब्बुन अफ़ुआ माफ़ी को पसंद फरमाता है, फ़ाफ़ु अन्नी ए मेरे रब मुझे माफ़ फरमा दे, मुझे बख्श दे, मुझे माफ़ कर दे। ये दुआ बंदे को शब कदर के अंदर कसरत से पढ़नी चाहिए। अब आप जागेंगे तभी तो पढ़ेंगे, जागते आप हैं नहीं तो पढ़ेंगे कहाँ से। अहद कीजिए, अपने आप को तैयार कीजिए, अपने आप को बनाइए और इन रातों के अंदर जाग कर अपनी दुनिया को और अपनी आखिरत दोनों को संवारने की कोशिश कीजिए। अल्लाह के रसूल का मामूम देखिए इन रातों के अंदर, मेरे नबी कितने बड़े कुंभे बने हैं, कई कई बीवियाँ मौजूद हैं आपके पास, शब कदर आ गई। अल्लाह के रसूल का मामूम देखिए आप, कहना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखला अल अशर, अम्मा आयशा फरमाती हैं जब आखिरी अशर आता था, शद्द मीज़ारा, अल्लाह के नबी कमर कस लिया करते थे, तैयार होते थे इबादत के लिए, अहया नहीं नहू, सारी रात जागते, अपनी रात को जिंदा करते, सारी रात जागते आप इन रातों के अंदर। आम दिनों के अंदर मामूम क्या था, इशा की नमाज़ पढ़ी, सही बुखारी उठा के देखे, आके आप सो गए, फिर उठे अल्लाह को याद किया, फिर थोड़ा आराम किया, फिर उठे सहरी के वक्त, फिर अल्लाह को याद किया, फजर पड़ी। ये सिस्टम था। जब रमज़ान की ताकत आती थी, शब कदर के वक्त आते थे, या याम शुरू होते थे, अहया नहीं ना, उस सारी रात जागते थे आप, खुद जाग गए। अब आगे देखिए दूसरे अनफाज सही बुखारी के, वह आई कज़ा अहनहू, अपने घर वालों को भी जगाया करते थे। आज हम खुद तो जागते नहीं, क्या जगाएंगे घर वालों को, बीवी भी सो रही है, शोहर भी सो रहा है, बच्चे भी सो रहे हैं, हम समझते हैं बहुत मामूमी है ये रातें, मामूमी नहीं है, इतनी अजीम रातें हैं कि तुम्हारा तसव्वुर भी वहाँ तक नहीं पहुँच सकता। अगर सारी ज़िंदगी अल्लाह के सामने नाके रगड़ो अपनी, अल्लाह की इबादतें करते रहो, तो भी उस दर्जे को नहीं पा सकते जो इस रात के अंदर अल्लाह ने तुम्हें दर्जा दिया है। इतना बड़ा मकाम है इन रातों का, इनको समझिए। और ये ज़िंदगी जो अल्लाह ने दी है ना, इसको बर्बाद मत कीजिए। हमें सलाम होगा, पूछा जाएगा, ये जितने जवान बैठे हैं ना मस्जिद के अंदर, इन सबसे सबसे पहले पूछा जाएगा, ये जवानी दी थी कहाँ पर गुजारी थी जवानी। शाबान के अंदर बहुत बाइकें घुमाई हैं रोडों पर, अब दिखाओ अपने रब को इन रातों के अंदर इबादतें करके, इबादत कैसे करते हैं, अल्लाह को कैसे मनाते हैं, रब को कैसे मनाना है वो मना के दिखाओ अपने रब को इन रातों के अंदर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अम्मा आयशा फरमाती है, नबी अकरम इन रातों में इतनी मेहनत करते थे, इतनी मेहनत करते थे जितनी दूसरे दिनों के अंदर नहीं किया करते थे। आप इब्ने माजा किताबु सौम हदीस नंबर 1767। तो ये थी शब कदर के तालुक से तमाम बातें, जिसके अंदर ये बात मालूम होती है कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब कदर में जागा करते थे, इन रातों में इबादत करते थे, अल्लाह को मनाने की कोशिशें करते थे और साथ साथ अपने घर वालों को भी जगाते थे, अपनी बीवी को बच्चों को सबको जगाया करते थे और सब अल्लाह की इबादत करते थे। हम सब की जिम्मेदारी बनती है आप खुद भी जागें, घर वालों को भी जगाएँ, ये बड़ी अजीम रातें हैं। ये दूसरा मसला आता है इन 10 दिनों के अंदर एतकाफ़ का। एतकाफ़ की जब बात आती है तो लोग अपना दामन बचा के भागने की कोशिश करते हैं। हकीकत तो यह है, मैं तो अक्सर कहता हूँ, इससे पता चलता है कि मुसलमान की हैसियत क्या है। मुसलमान समझता तो बहुत कुछ हो अपने आप को, मैं हूँ, लेकिन अल्लाह की कसम कुछ भी नहीं है। अगर घर के अंदर 5 आदमी हैं, क्या एक आदमी एतकाफ़ में नहीं बैठ सकता? बैठ सकता है। मस्जिदें वीरान पड़ी हुई हैं, अभी देखिएगा आप आज की रात के बाद जाके, जैसे जुमा के दिन रौनक होती है और बाकी दिन मस्जिद सूनी सूनी रहती है, कोई वजूद नहीं होता मस्जिद का।
आज जो ये दिक्कतें परेशानी आ गई हैं ना, इसीलिए आ गई हैं क्योंकि हम नमाजी तो है नहीं, हम बस जुमे बांगे नमाजी हैं, जुमे बांगे नमाजी। जिस तरह आप वैसे नमाज़ें पढ़ते हैं, अगर वैसे नमाज़ें पढ़ें 12 महीने 5 दिन, किसने कहा आपको नमाज़ पढ़ने के लिए, तो ये दिक्कतें परेशानियाँ हमारे सामने नहीं आएंगी। तो दूसरा मसला एतकाफ का, एतकाफ़ अल्लाह के नबी की सुन्नत है आखिरी 10 दिनों के अंदर। आज का दिन शुरू होने वाला है मगरिब की नमाज के बाद, जैसे वक्त शुरू होगा एतकाफ का वक्त शुरू हो जाएगा। उसके मसाइल क्या इंशाल्लाह बताऊंगा, लेकिन हमारे समाज के अंदर आज भी कहीं ना कहीं ऐसा मौजूद है कि बहुत से लोग जो है दूसरे अशरे के अंदर एतकाफ में बैठ जाते हैं 10 रमजान के बाद, और जब दूसरा तीसरा अशरा शुरू होता है तो वह एतकाफ से उठ जाते हैं। ये सुन्नत नहीं है, ये तरीका गलत है। अगर कोई आदमी जो है 10 रमजान के बाद 12 रमजान को 13 को 14 को एतकाब में बैठना चाहता है, बैठता है वो, तो ये नबी की मुखालफत है। एतकाब में आपको 20 रमजान के बाद ही बैठना है, अल्लाह के नबी की सुन्नत है, ये रसूल अकरम का तरीका है। हदीस देखिए, कहना रसूल सल्लम या तकफ़ अशर अन अवाखिर मिन रमज़ान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे का एतकाफ किया करते थे। एतकाफ किसे कहते हैं? आदमी सारी चीज़ों से कट के, दुनिया से कट के, अपने बीवी बच्चों से कट के एक किनारे में हो जाए, अपने रब का हो जाए, अपने रब को याद करे, अपने रब के सामने गिर गिराए, ये एतकाफ है। एतकाफ का मायना यह है कि आदमी एतकाफ के अंदर बैठे रमज़ान के आखिर अशरे के अंदर, और एतकाफ जो ये होगा ये मस्जिद के अंदर होगा। अल्लाह के नबी को इतना पसंद था ये एतकाफ़, एक मरतबा आपने रमज़ान में एतकाफ़ नहीं कर पाए बीमारी की वजह से, आपने शव्वाल के महीने के अंदर आखिर के 10 दिनों में एतकाफ़ किया। आप सही बुखारी उठा के देखें किताबों में एतकाफ़ की हदीस आपको मिलेंगी। तो एतकाफ़ अल्लाह के नबी की सुन्नत है, मस्जिद में किया जाएगा। मस्जिद में क्यों होगा साहब? हम तो घर पर करना चाहते, नहीं कर सकते, आपको इख्तियार नहीं है। जिस तरह नमाज मस्जिद में पढ़नी पड़ेगी, ऐसे एतकाफ भी मस्जिद में। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 187, وانتم عاكفون في المساجد, तुम मस्जिद में एतकाफ करोगे। अल्लाह ने मस्जिद का जिक्र किया एतकाफ के लिए। तो एतकाफ सुन्नत रसूल मस्जिद के अंदर है, आपको एतकाफ मस्जिद में ही करना चाहिए। इतनी मस्जिदें मोहम्मदों के अंदर इमाम भी तनाशते हैं कि एतकाफ में किसे बिठाएं, किसे बिठाएं। भाई आप बैठेंगे, आप बैठ जाइए। लोग भागते हैं दामन बचा के, उसे ये नहीं पता कि अगर मुझसे इमाम साहब ने कहा है तो कितना हसीन मौका मेरे हाथ आने वाला है, मैं अल्लाह के कितने नज़दीक आ जाऊँगा, मैं अल्लाह का हो जाऊँगा और रब मेरा हो जाएगा। 10 दिन की बात है। अभी जो है माँ बाप कहते बेटा जाओ घूमने चले जाओ, 15 दिन 20 दिन में आना, तो बच्चा खुशी खुशी अपना सामान पैक करेगा चल पड़ेगा। अल्लाह की मस्जिदें खाती हैं लोगों को, मुसलमानों को। अल्लाह की मस्जिदें काटती हैं मुसलमानों को। ये तो बस बिचारे, मैं तो समझता हूँ, अक्सर कहता हूँ जुमा को आ जाते हैं, बस कहीं ठप्पा न लग जाए कुफर का। सही बता रहा हूँ मैं आपको, कहीं ठप्पा न लग जाए कुफर का मुसलमानों के ऊपर, इसलिए मस्जिद में आ जाते हैं। वरना अगर ना होता ना ये हदीस अल्लाह के रसूल की, जिसने 3 जुमे छोड़ दिए उसका नाम जो है गाफिलों में लिख दिया जाएगा। इस डर की वजह से मुसलमान आ जाता है, वरना जुमा भी ना पड़ता आम दिनों की तरह से। एतकाफ़ का ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, ये मौका अल्लाह ने दिया है हमें और आपको, और ये वक्त शुरू होने वाला है, इसलिए नियतें कीजिए। जहाँ आपकी मस्जिद आपके पास में, वहाँ एतकाफ़ कीजिए आप मस्जिद के अंदर, मस्जिद में रौनक रहेगी। और आपको नहीं पता एतकाफ़ के अंदर बैठने के बारे फ़ायदे होते हैं, इंशाल्लाह बताऊँगा मैं आपको मौका आने पर। बहरहाल एतकाफ़ अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, मस्जिद के अंदर किया जाएगा। एतकाफ़ करने वाला मस्जिद में कब आए और अपने एतकाफ़ के अंदर कब दाखिल हो, आमतौर पर यह मसले हमारे सामने बड़े अहम जो आते हैं। देखिए मैं हमेशा एक बात कहता हूँ आपसे, समाज और मुआशरा क्या कहता है उसको कहने दीजिए, अल्लाह के रसूल की हदीस क्या कहती है वो असल चीज़ है, वो अहमियत है उसकी। मगरिब के अंदर आप मस्जिद में आ जाइए, मगरिब के बाद मस्जिद में आए, आप मस्जिद में रहें, चूँकि जागने की रात है, इशा पढ़िए, तरावी पढ़िए, आप उसके बाद जो है जाग के कुरान की तिलावत करें, नफिल नमाज का अहतमाम करें, जो भी आप करना चाहते हैं कीजिए। फजर की नमाज़ पढ़िए, आपने फजर की नमाज़ पढ़ ली, आपकी सही होगी 21वीं की। अब क्या करना है आपको, कहना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अरादा अन यअतकिफ़,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एतकाफ़ का इरादा फरमाते सनन फजर फजर की नमाज़ पढ़ते, फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद दखना मुअतकिफ़हु अपने एतकाफ़ की जगह में दाखिल हो जाते थे। अबू दाऊद हदीस नंबर 2464। क्या मालूम हुआ कि एतकाफ़ करने वाला जो है 20वें रमज़ान जब इफ्तार होगा मस्जिद में आएगा, मस्जिद में रहेगा और मस्जिद के अंदर जो उसे काम करने हैं, तैयारियां करनी है, इबादतें करनी है, कीजिए करेगा वो, और फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद वो अपने एतकाफ़ की जगह में दाखिल होगा। मगरिब पढ़ के नहीं जाएगा जैसा कि हमारे समाज के अंदर मशहूर है कि मगरिब पढ़ते ही अपने एतकाफ़ की जगह में दाखिल हो जाओ। ये सुन्नत की मुखालफत है। हदीस मैंने आपको पढ़ के सुना दी, अल्फाज बता दिए, हदीस का नंबर बता दिया, अब आप जाके तहकीक करें। तो एतकाफ़ करने वाला जब दाखिल होगा एतकाफ़ की जगह में, फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद अपनी एतकाफ़ की जगह में जाए, अपना आराम करे, कुरान पढ़े, नवाफिल पढ़े, कुछ भी करे, दुआएं मांगे, वो उसकी मर्ज़ी है। और एतकाफ़ के अंदर जाने के बाद आदमी को ये बात ध्यान रखे अच्छी तरह से कि एतकाफ़ के अंदर बैठने के बाद बातचीत, मोबाइल का इस्तेमाल, सोशल मीडिया का इस्तेमाल, ये सब चीज़ें बंद कर दे। कुछ ज़रूरी बात है करनी है घर वालों से, बीवी से, कर सकता है, गुंजाइश है। सही बुखारी उठा के देखें किताबों में एतकाफ़, अल्लाह के नबी की बीवी हज़रत सफ़िया अल्लाह के रसूल के पास आती थी और आपसे दो चार बातें करके वापस होती थी, अल्लाह के नबी उनको छोड़ने आते थे गेट के पास। तो मालूम होगा कि ज़रूरत के वक्त आदमी थोड़ा बहुत बात कर सकता है एतकाफ़ के अंदर, लेकिन फिजूल बातें ना करें। क्यों? क्योंकि हदीस सुनन तिर्मिज़ी के अंदर आदमी के इस्लाम की खूबी है कि वो बेहूदा बातों को छोड़ दे। अब जब वो दुनिया से कट के एतकाफ़ के अंदर आ गया तो सारी चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी उसे, सोशल मीडिया भी, बेहूदा बातें भी, दोस्तों से बातचीत भी, सब कुछ बातचीत ख़त्म कर दीजिए सारी चीज़ें जब आप एतकाफ़ के अंदर बैठेंगे। और नियत कीजिए एतकाफ़ के अंदर बैठने की। ये एतकाफ़ अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, बड़ा सवाब का काम है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा अमल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ़ करते थे जब अल्लाह के रसूल का इंतकाल हो गया, इतना पसंदीदा अमल, अल्लाह के रसूल की बीवियाँ मस्जिद के अंदर एतकाफ़ के अंदर बैठ गई। सही बुखारी उठा के देखिए आप किताबों में एतकाफ़ हदीस नंबर 2026 पढ़े आप। आज वो कहते हैं कि मियाँ और तो मस्जिद में बैठेंगे, और ये तो बड़े फितने की बात है, तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारे बच्चे शादी में जाती हैं बेहूदा बेगैरतों की तरह, वहाँ फितने नहीं पैदा होते हैं, वहाँ तो उनकी भी हाई दिखाई नहीं देती है, मस्जिद की ओ मियाँ फितना हो जाएगा, फितना, इतना बड़ा फितना हो जाएगा, शादी में बेगैरतों की तरह घूमती हुई जा रही हैं, मेकअप भी है, सब कुछ भी है, फेस पाउडर है, लिपस्टिक है, ओपन है सारी चीज़ें, कपड़े भी ऐसे हैं, अल्लाह की बना शैतान भी शर्माता, अल्लाह की कसम खा रहा हूँ शैतान भी शर्माता होगा देख के, यकीन मानिए आप वहाँ फितने नहीं है। जब एतकाफ़ की बात आई फितना होगा, तुम्हारी ये फितना होगा किसी और के लिए नहीं, बस ये सब चीज़ें ख़त्म कीजिए अपने अंदर, जो सुन्नत है अल्लाह के रसूल की उनको अपनाइए। हदीस देखिए अल्लाह के रसूल की, अम्मा फरमाती है अल्लाह के नबी रमज़ान के आखिरी अशरे में एतकाफ़ फरमाते थे, जब आपका इंतकाम हो गया सुम्मा एतकाफ़ अज़वाजहु मिन बादिही, फिर अल्लाह के रसूल के बाद आपकी बीवी एतकाफ़ के अंदर बैठी आप। ये सुन्नत रसूल है, अगर औरत भी एतकाफ़ करना चाहती है मस्जिद के अंदर एतकाफ़ होगा उसका भी, जगह बनाई जाएगी सेफ्टी उसकी मस्जिद के अंदर, एक जगह कोने के अंदर जिसे अल्लाह के रसूल की बीवियाँ बैठा करती थी एतकाफ़ के अंदर, वैसे उसको बैठना पड़ेगा। बाकी दिन तुम्हारी मर्ज़ी का तुमने बनाया हुआ है, तुम कुछ भी करो, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन जो सुन्नत अल्लाह के रसूल की वो यही है, जो अल्लाह का हुक्म है वो यही है। एतकाफ़ के अंदर आदमी जो है कोई बात ना करे, बूसों की नाई ना करे, मुबाशरत की बातें ना करे, मुबाशरत ना करे। अल्लाह ने फरमाया वना तुबाशे हुन्ना वान तुमाकिफुन्ना फिल मसाजिद, एतकाफ़ के अंदर बैठने के बाद अपनी बीवी से मुबाशरत नहीं कर सकते आप। मुबाशरत क्या होती है? यानी आदमी अपनी बीवी को बूसा नहीं देना, चूम लेना, ये सब चीज़ें आपको ख़त्म करनी है। सिर्फ अपने आप को याद करना है, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना है, नफे में नमाज का अहतमाम करना है, कुरान की तिलावत करनी है, दुआएं मांगनी है, और जितना हो सकता है आपको कुरान की तिलावत, जो भी नेक काम है, अच्छे अच्छे काम है, वो कीजिए आप। इसलिए जो एतकाफ़ के अंदर बैठना चाहते हैं एतकाफ़ की नियत करें, शाम को अपना सामान लेके मस्जिद के अंदर पहुँचे, जहाँ जहाँ बैठना चाहते हैं लोग जिस मस्जिद के अंदर वहाँ पर, और ये जो चीज़ें बताई हैं मैंने इनको अपनाइए, कोशिश कीजिए। अल्लाह तआला से दुआ है वो हमें भी आपको भी इन बातों को सुनने के बाद अमल की तौफीक अता फरमाए, जब तक दुनिया में रखे इज्जत से रखे, खात्मा भी हो तो ईमान पर हो। वाखिरु दुआना अन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।